સુરત મહાનગરપાલિકાના સેન્ટ્રલ ઝોનમાં વર્ષોથી મૂળભૂત સેન્ટ્રલ ઝોનને વર્ષોથી અન્યાય થાય છે હજુ પણ પ્રાથમિક અને મૂળભૂત સુવિધાઓ જોઈએ તેવી મળતી નથી ભારતીય જનતા પાર્ટી એટલે કે ભાજપ શાસકો અહીંથી ત્રીસ ત્રીસ વર્ષથી ચૂંટાઈને આવતો હોવા છતાં પણ સેન્ટ્રલ ઝોનના નાગરિકો સાથે અન્યાય કરવામાં આવી રહ્યો છે विरोध में आम आदमी पार्टी नेता अहमद पठानी आगे सेंट्रल जोन मुख्य कचेरी पहुंची उग्र रजुआत कर रही थी पिछले कई वर्षों से लगभग तीस साल से भाजपा यहाँ पर शासन कर रही है इसका एम एल ए भी भाजपा का है कॉरपोरेटर सबके सब भाजप के, के हैं और धारा सभ्य भी सांसद और सांसद भी जो है यहाँ पर भाजपा का ही है फिर भी सेंट्रल जोन का विस्तार ऐसा है जहाँ पर हर तरीके की समस्या है हर तरीके से प्रॉब्लम है अभी आप देखोगे यहाँ पर हर रोड के अंदर खड्डे हैं ड्रेनेज लाइन में प्रॉब्लम है पानी भर रहा है हर जगह पे। सेंट्रल जोन के अंदर सिर्फ तैंतीस जगह पे लीकेज है जो छोटी बड़ी लीकेज है वहाँ पे भी प्रॉब्लम है और हर बार सेंट्रल जोन के नाम पर करोड़ों रुपये का जो बजट पास किया जाता है वो पैसे सब किसके खिसे में जाते हैं और कौन उसको ख़त्म कर देता है जो जनता तक नहीं पहुंचता, जनता के टैक्स का पैसा उन लोगों को नहीं मिलता है उसका बर्तन उनको नहीं मिलता है ये समस्या बहुत ज़्यादा है मजबूरन हम लोगों ने लाखों बार करोड़ों बार यहाँ तक ये कोई ऐसा दिन नहीं जाता जहाँ पर हम लोग फरियाद नहीं करें और रजुआत नहीं करे फिर भी हमारी कोई सुनवाई होती नहीं है इसलिए लोगों के साथ में आया गया और पर जितने भी सब लोग लोग सब हैं उन लोगों की कोई निकाल आता नहीं है और हर बार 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 फरियाद करने पर कोई उसका निकाल आता नहीं है सेंटर जोन विस्तार सुविधाओं ने है वारंबारियोंक्ति मांग करी है